अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वाहिद इलेक्ट्रॉनिक्स अरब बाज़ार बुरे वाला। आज हम ऑडियोनिक 6 प्लस की अनबॉक्सिंग और उसकी साउंड टेस्टिंग आपको चेक करवाने जा रहे हैं। वाहिद इलेक्ट्रॉनिक्स अरब बाज़ार बुरे वाला। ये ऑडियोनिक का 2.0 स्पीकर्स का मॉडल है, ऑडियोनिक दी साउंड मास्टर। इसमें डिले ऑडियो इफेक्ट दिया गया है जो कि इसका माइक है, इसके साथ इसमें यह काम देगा। इसके नीचे इसकी रिपीट ऑडियो इफेक्ट रिपीट दी गई है, इको ऑडियो इफेक्ट दिया गया है और इसके साथ एक वायर वाला माइक दिया गया है। इसमें फ्रंट पे दो 6 इंच के वूफर स्पीकर दिए गए हैं, सब वूफर स्पीकर हैं जो इसके अंदर मौजूद हैं। दूसरी साइड पे भी 6 इंच के फ्रंट स्पीकर जो फ्रंट साइज़ पे दिए गए हैं और इसके अंदर 8 इंच का सब वूफर दिया गया है जो कि लेफ़्ट स्पीकर में भी मौजूद है और राइट स्पीकर में भी मौजूद है। ये इसका रिमोट है। इसमें बेस ट्रबल वगैरह हर चीज़ ऊपर बताई गई है। ये इसका बॉक्स है ऑडियोनिक 6 प्लस का। दोस्तों, जो लोग हमारी वीडियो देख रहे हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में दिए गए घंटी को लाजमी क्लिक करें ताकि हर न्यू आने वाले बुफर न्यू मॉडल्स की वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचती रहे। ये देखें, ये इसका सामने का फ्रंट व्यू है। तो 6 इंच के स्पीकर्स वूफर्स हैं फ्रंट पे। ये इसमें बेड ट्यूटर दिए गए हैं ट्रैवल के लिए और इसमें एयर पाइप दिए गए हैं ये इसकी गुड लुकिंग के लिए। ये इस पर स्टिकर लगाया गया है इंजॉय लाइफ। ये इसकी MP3 है, इसमें ब्लूटूथ सिस्टम है, इसमें 2 माइक के जैक दिए गए हैं, इनपुट है, मेन्यू है, इसके अंदर बेस ट्रबल वगैरह हर चीज़ आपको मिलेगी। म्यूट का सिस्टम है, पॉज, नेक्स्ट, फॉरवर्ड और वॉल्यूम का है। ये इसका USB का जैक है और दूसरा इसका SD का जैक है। ये इसका इनपुट का बटन है, ये इसको प्रेस करेंगे। FM record. FM पे आ गए, Line mode. लाइन मोड पे आ गए, AUX मोबाइल LED वगैरह के साथ कंप्यूटर के साथ चलाने के लिए। Bluetooth mode. FM मोड पे आ गए और साथ में इसका मेन्यू का बटन है। मेन्यू प्रेस करेंगे एक मरतबा, इसका ट्रेबल आ जाएगा, फिर प्रेस करेंगे इसकी बीट आ जाएगी, फिर प्रेस करेंगे इसका माइक का फंक्शन खुल जाएगा। ये इसका म्यूट का है, ये पॉज का है, ये रिवर्स का है और वॉल्यूम का माइनस का बटन है और ये नेक्स्ट का है और वॉल्यूम प्लस का बटन है। ये इसके साइड पे 8 इंच का वूफर स्पीकर दिया गया है। आइए हम इसका पीछे से आपको दिखाते हैं। ये ऊपर है, ये इसका माइक का रिपीट सिस्टम है, प्लेयर सिस्टम है और साथ में रिपीट का सिस्टम है। और ये इसकी ऑडियो इनपुट का सिस्टम है, ऑक्स इनपुट है। मोबाइल के साथ LED के साथ कोई भी चीज़ जिसकी आवाज़ आप वूफर में लाना चाहते हैं तो इधर इसकी ऑक्स पिन लगेगी और साथ में ये इसकी जो पोर्ट है ये आउटपुट स्पीकर की है। ये है आउटपुट स्पीकर। ये इसका जैक है। ये हम इसको इधर लगाते हैं, ये लग गया इसका। ये इसका मेन स्विच ऑफ बटन है, ऑन ऑफ का बटन दिया गया है।
अब हम इसकी साउंड टेस्टिंग करेंगे USB प्ले करके। USB mode. Bluetooth mode. वूफर्स ऑनलाइन ख़रीदने के लिए टाइटल में दिए गए नंबर पर रब्ता करें और डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर लें, ताकि आपको कोई भी पिक्चर चाहिए वूफर की या किसी और डिटेल के बारे में आप पूछना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वाहिद इलेक्ट्रॉनिक्स, आरब बाज़ार, बूरेवाला।